हेलो व्यूअर, मेरा नाम विकास कुमार सिंह है और आप देख रहे हैं विकास कुमार सिंह टेक एड चैनल। आज के इस सेशन में हम लोग रिव्यू करेंगे और हो सकेगा तो अनबॉक्सिंग भी कर लेंगे मैकेनिकल वायर्ड कीबोर्ड का, जो कि क्वेंट्रॉन का है, जिसका मॉडल है QKB18। इसके ऊपर के बॉक्स में जो हमें फीचर दिख रहा है वो हमें दिख रहा है कि ये मैकेनिकल कीबोर्ड है, साथ में ये ब्लू स्विचेस के साथ में है। मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि मैकेनिकल कीबोर्ड जो है उसमें की कॉम्बिनेशन जो होता है, की के नीचे जो स्विचेस लगते हैं वो ब्लू लगता है, ब्राउन लगता है और रेड भी लगता है। तो ब्लू स्विचेस उन लोग को ज़्यादा पसंद आता है जो कि ज़्यादा सुनना पसंद करते हैं। ये अधिकतर गेमर लोग यूज़ करते हैं या वो लोग भी यूज़ करते हैं जिनको टाइपिंग में ज़्यादा साउंड सुनना पसंद होता है, क्योंकि मैकेनिकल वायर्ड कीबोर्ड जो है आपको जैसे आप टाइप करिएगा उस हिसाब से आपको साउंड वापस रिटर्न करेगा। ये पहला फीचर है। दूसरा चीज़ है कि इसमें टाइप C है, USB का इंटरफेस है। ये वायर्ड कीबोर्ड है, जैसे आप वायर्ड आप रिमूव भी कर सकते हैं, लेकिन रिमूव करने के बाद ये आपका कीबोर्ड से लाइट वगैरह फंक्शन चला जाएगा और आप इसको यूज़ नहीं कर पाइएगा, इसलिए इसे वायर्ड कीबोर्ड कहा जा रहा है हमारे यहाँ पे। इसमें जो है कलरफुल बैकलाइट कीज़ है, जैसे गेमिंग कीबोर्ड में लाइट जलता है वैसे इस कीबोर्ड में भी हमको लाइट देखने के लिए मिलेगा, जो कि रंग बिरंगा लाइट रहेगा। इसका की कॉम्बिनेशन जो है बोल रहे हैं कि इसमें 104 कीज़ हैं। तो इसके बैक साइड में हम देख लेते हैं, क्योंकि बैक साइड में और भी ज़्यादा फीचर दिया रहता है, बहुत ज़्यादा डिटेल में दिया रहता है। तो इसके बैक साइड में हम देख लेते हैं। इसके बैक साइड में हम जैसे यहाँ पे देखते हैं तो सबसे पहले हमें बताते हैं कि बैक साइड में इसमें कलरफुल लाइट्स है। ठीक, इसका साइज जो है 440 × 130 × 33 mm साइज है। इसका केबल का लेंथ जो है वो 1.5 मीटर का केबल का लेंथ है और इसका वेट जो है 637 ग्राम के आसपास है। इसमें बटन जो है वो 104 कीज़ है और इसका इंटरफेस जो है USB A से USB Type C है। ठीक, जो हम USB A यूज़ करते हैं, जो नॉर्मल हमारा कीबोर्ड ये USB होता है वो USB A होता है। इसका कीबोर्ड का जो लाइफ है, जो की स्ट्रोक का लाइफ है, वो बता रहे हैं कि इसमें 5 मिलियन टाइम्स तक हम लोग प्रेस कर सकते हैं। साथ में एक और चीज़ यहाँ पे बता रहे हैं कि सिस्टम जो है ये XP 2000, Windows 7, Windows 8, Windows 10 और Vista, यहाँ तक कि Windows 11 तक में भी ये चलेगा। थोड़ा सा इनमें बताया हुआ है कि ये मंथ एंड ईयर ऑफ पैकिंग जो है इसका, ये सितंबर 2024 का है। ब्रांड क्वेंट्रॉन है, इसका कलर ब्लैक है और इस बॉक्स के अंदर में नेट 1 यूनिट मिलेगा। पैकेज कंटेंट में 1 यूनिट वायर्ड भी हमारे पास रहेगा, जिसका प्राइस यहाँ पे दिया गया है 3000 के आसपास, वो लिखा हुआ है। तो अब हम इसको थोड़ा सा अनबॉक्सिंग कर लेते हैं, इसको खोलने की कोशिश करते हैं। जैसे हम इसे ओपन करते हैं, सबसे पहले हम इसके बॉक्स को रिमूव कर देते हैं। इसमें कुछ पेपर्स रहते हैं, इसके बॉक्स को मैं साइड हटा देता हूँ। बॉक्स को मैंने साइड हटा दिया है। तो हमें यहाँ पे सबसे पहले मिला है एक वायर्ड मिला है, जो कि USB 2.0 और Type C, जो कि इस कीबोर्ड में हम यूज़ करते हैं। अब हम कीबोर्ड को थोड़ा सा हटा देते हैं और कीबोर्ड को देखते हैं। तो कीबोर्ड जैसे हम देखते हैं ये बहुत ही मुलायम हमें नज़र आता है और जैसे इसमें मैं अपना नाम ही लिखता हूँ तो आप इसके साउंड को देख सकते हैं, क्योंकि मैकेनिकल कीबोर्ड का यही खासियत है कि ये आपको साउंड रिटर्न करता है और बड़ा ही प्यारा साउंड रिटर्न करता है और ये बहुत ही ज़्यादा मुलायम है। तो इसमें जो सबसे गौर का बात है, इसमें हमें दिख रहा है कि रुपीज़ का सिंबल दिया हुआ है 4 नंबर पे और बाकी जो की कॉम्बिनेशन है वो सभी के सभी वैसे ही है। और यहाँ पे जो है कुछ कीबोर्ड में इंसर्ट वाले की पे हमें लाइट दिया हुआ है कि आप लाइट को भी कंट्रोल कर सकते हैं। हम इसको थोड़ा सा लगा के देख लेते हैं। बटन दिया हुआ है लाइट को कंट्रोल करने के लिए और देखिए, ठीक,
तो इसमें बहुत सारे मोड होते हैं, जैसे कि नॉर्मल कीबोर्ड में किसी में 12 मोड होते हैं, किसी में 13 मोड होते हैं, किसी में 20 मोड होते हैं। जिस तरह से हम पैसे खर्च करते हैं उस हिसाब से हमें इसका लाइट देखने के लिए मिलता है जो हमें पसंद होता है। और तो इसमें कुछ ज़्यादा खास नहीं है। मैं इसके मार्केटिंग के बारे में आपको बता दे रहा हूँ कि इनका मार्केटिंग जो है वेलटेक सॉल्यूशन कर रही है, जो कि एसपी रोड के 3rd क्रॉस में है। मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उनका पूरा एड्रेस दे दूंगा और साथ ही साथ आपको इस प्राइस के बारे में बता देता हूँ। इसका प्राइस जो है वो 1125 पड़ेगा नेट हमारे शॉप पे, वेलटेक सॉल्यूशन पे। और अगर आप हमारे शॉप पे विजिट करते हैं तो हम प्राइस और भी कम करने की कोशिश करेंगे। आप हमें बल्क ऑर्डर भी दे सकते हैं, बल्क ऑर्डर में हम प्राइस और भी ज़्यादा कम करेंगे। तो आज के सेशन में इतना ही। मिलते हैं हम किसी नए वीडियो में, किसी नए सेशन में, किसी नई जानकारी के साथ। थैंक यू।